हेलो, सत श्री अकाल टू ऑल। अज आपां रिन चार्जित आयना दे नाम ते संकेत दे बारे गल करांगे। इहदे विच आपां सधारण ही लए आ हले 10 क जिहड़े सिद्धे सिद्धे ही हैगे आ, जिहड़े कि एलीमेंटल नाम तो ही आंदे आ, सिद्धे तत्तां वाले सिंबल तो ही आंदे आ। कंबीनेशन नहीं, जोड़े नहीं होए, कोई दो जाने वक्रे वक्रे नाल नहीं जुड़े, उन्हां दी ही गल आ। जिद्दां सल्फर जिहड़ा हुंदा उहदा संकेत एस हुंदा वा, तो जी वह तत् जिहड़ा हैगा, पर जदों असीं उहनूं अनायन बना दिंदे आ, अनायन इसलिए असीं इहनां नूं कहिंदे आ क्योंकि जदों इहनां नूं मौका मिलेगा तो एनोड वल नूं नठदे आ। जे असीं करंट लाइए, इहनां नूं बिजली लाइए, तां बिजली धारा ला दईए तां जिहड़ा उहदा सैल दा जमा वाला पासा होगा, ए वाले रिन वाले हुंदे आ, इसलिए जमा वल नूं नठदे आ। जमा वाले सैल दे टर्मिनल नूं आपां एनोड कहिंदे हुंदे आ, एनोड वल नूं नठण वालियां दा नाम अनायन हुंदा वा। इसलिए यह रिन चार्जित अनायन होंगे ते एनोड वाल नठते आ। इतों आपां नूं भुलेखा नहीं पैंदा कि कटायन कौन आ ते अनायन कौन आ, एनोड ते कैथोड सैल दे जिहड़े आ याद कर लो। सो ये अनायन हैगे आ, इन्हां ते नैगेटिव चार्ज हुंदा वा। जदों ये उदे ही एस लिख दिए फिर ये सल्फर हुंदा वा, तत् दा संकेत आ। पर जो सल्फाइड लिख दिंदे आ फिर ये सिर के उपर दो माइनस पाना पैंदा हैगा। फिर ये उपर आह जिहड़ा जिद्दां दो माइनस आपां पाया ये उपर सिर के उपर, इहनूं असीं कहिंदे सुपर सक्रिप्ट। सो ये सुपर सक्रिप्ट आ। सो दो वारी माइनस का मतलब की आ कि ये उपर जिहड़ा हैगा दो घटाओ वाला चार्ज, रिन वाला चार्ज दो वारी हैगा। सो दो वारी ये ते रिन चार्ज हैगा। सो इहदा ये मतलब आ। सो ये ते दो वारी रिन चार्ज आ, इहनूं असीं अलग भी इत्थे शो कीता कि माइनस दो चार्ज जिहड़ा हैगा, मतलब रिन दे दो चार्ज इहदे उपर हैगे आ, ते इहदी वलंसी जिहड़ी हैगी आ उह दो हैगी आ, वलंसी दो। हुण इत्थे वलंसी दी आपां वार वार गल करदे आ। वलंसी दा मतलब हुंदा कि इह जिहड़ा वलंसी चीज़ की आ कि इह ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਜੁੜੂਗਾ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਜਾਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਆਪਣੇ ਲਈ। ਦੇਖੋ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਇਕਾਈ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਮੰਨਦੇ ਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਇੱਕ ਹਾਈਡਰੋਜਨ ਆ, ਠੀਕ ਆ। ਉਹ ਹਾਈਡਰੋਜਨ ਜੇ ਆਪਾਂ ਕਹੀਏ ਜਮ੍ਹਾਂ ਦੀ ਆ, ਇੱਕ ਜਮ੍ਹਾਂ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਇੱਕ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਤਾਂ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਇੱਕ ਜਮ੍ਹਾਂ ਆ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਉਹ ਕਿੰਨੀਆਂ ਹਾਈਡਰੋਜਨ ਮਾਈਨਸ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦੀਆਂ? ਦੋ ਹਾਈਡਰੋਜਨ, ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਦੋ ਜਮ੍ਹਾਂ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਅਤੇ ਦੋ ਘਟਾਓ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਅਤੇ ਕੈਂਸਲ ਹੋ ਜੂਗਾ। ਇੱਦਾਂ ਜੇ ਆਕਸੀਜਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਆਕਸੀਜਨ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਬਣਦੀ? ਜੇ ਜਮ੍ਹਾਂ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਦੋ ਇੱਕ ਜਿਹਦੇ 'ਤੇ ਦੋ ਘਟਾਓ ਦੇ ਚਾਰਜ ਹੋਣਗੇ ਉਹਨੂੰ ਦੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਕਸਾਈਡ ਦੀ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਅੱਗੇ, ਦੇਖੋ ਆਕਸੀਜਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦੋ ਘਟਾਓ ਦੇ ਚਾਰਜ ਹੈਗੇ ਆ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਦੋ ਜਮ੍ਹਾਂ ਵਾਲੇ ਚਾਰਜਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਘਟਾਓ ਜਮ੍ਹਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨਾਲ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਗੇ, ਅਸੀਂ ਜੀਰੋ ਬਣਾਉਣਾ ਹੁੰਦਾ ਟੋਟਲ। ਸੋ ਇਹ ਗੱਲ ਆਪਾਂ ਅੱਗੇ ਡਿਟੇਲ 'ਚ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਸੋ ਉੱਥੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮਝ ਲੱਗ ਜੂਗੀ। ਫਿਲਹਾਲ ਯਾਦ ਰੱਖ ਲਓ ਕਿ ਸਲਫਾਈਡ ਜਿੱਦਾਂ ਹੈਗਾ, ਸੋ ਇੱਥੇ ਸਾਰੇ ਨਾਮ ਮੈਂ ਆਈਡ ਆਈਡ ਵਾਲੇ ਆ, ਦੇਖੋ ਪੀਲੇ ਤੇ ਲਾਲ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਆ, ਇਹ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਇਹ ਆਈਡ ਆਈਡ ਲੱਗਾ ਹੈਗਾ। ਜੇ ਉਦਾਂ ਹੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਸਲਫਰ ਸੀ, ਕਲੋਰੀਨ ਸੀ, ਬ੍ਰੋਮੀਨ ਸੀ, ਆਇਓਡੀਨ ਸੀ, ਫਲੋਰੀਨ ਸੀ, ਆਕਸੀਜਨ ਸੀ, ਨਾਈਟ੍ਰੋਜਨ ਸੀ, ਕਾਰਬਨ ਸੀ, ਫਾਸਫੋਰਸ ਸੀ, ਪਰ ਆਪਾਂ ਉਹ ਵਾਲੇ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਲਿਖੇ ਇੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ, ਮਗਰ ਆਈਡ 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 ਡ ਡ ਡ ਡ ਡ ਡ ਮਤਲਬ ਡ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਗੱਲ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣੀ ਕਿ ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਡ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ, ਡੱਡੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਆ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਰੇ ਜਾਣੇ ਇਕੱਲੇ ਆ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਡੱਡੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਊਗੀ, ਜਿੱਦਾਂ ਸਲਫਰ ਤੋਂ ਐਸ ਬਣਿਆ ਟੂ ਮਾਈਨਸ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ, ਕਲੋਰੀਨ ਸੀ ਐਲ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਵਾ, ਸੀ ਐਲ ਹੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਆ, ਐਲ ਹੈਗਾ ਆ ਦੂਸਰੇ ਫੋਂਟ 'ਚ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਵਰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈਗਾ ਐਲ ਆ। ਸੋ ਸੀ ਐਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਵਾ, ਬ੍ਰੋਮੀਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਹ ਬੀ ਆਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਆ ਉਹਦਾ ਸਿੰਬਲ ਆ ਬ੍ਰੋਮੀਨ ਦਾ, ਬ੍ਰੋਮਾਈਡ ਬਣ ਗਿਆ ਉੱਤੋਂ, ਇੱਦਾਂ ਆਇਓਡਾਈਡ। ਸੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਦੋਂ ਹੋਰ ਅੱਗੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਸੋ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅਨਾਇਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਪਏ ਹਾਂ, ਇਹਦਾ ਸਿੰਬਲ ਕੀ ਆ, ਚਾਰਜ ਕਿੰਨਾ ਤੇ ਬਲੈਂਸੀ ਕਿੰਨੀ ਆ। ਸੋ ਬਲੈਂਸੀ ਤੋਂ ਭਾਵ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਜੇ ਉਹ ਜਮ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੈਗਾ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਮਾਈਨਸ ਵਾਲੇ ਕਿੰਨੇ ਬੰਦੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ, ਜੇ ਜੇ ਇੱਕ ਮਾਈਨਸ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕਿੰਨੇ ਉਹ ਮਾਈਨਸ ਵਾਲੇ ਲੱਗਣਗੇ, ਜੇ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਲੱਸ ਵਾਲਾ ਹੈਗਾ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਉਨੇ ਕਿੰਨੇ ਮਾਈਨਸ ਵਾਲੇ ਚਾਹੀਦੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਟੋਟਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਜ਼ੀਰੋ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਅਨਾਇਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਕਟਾਇਨਾਂ ਨੇ ਰਲ ਕੇ ਨਵੀਂ ਚੀਜ਼ ਬਣਾਉਣੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਹੋਊਗੀ। ਸੋ ਫਿਲਹਾਲ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਕਿ ਅਨਾਇਨ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਆ, ਸਲਫਾਈਡ ਆ, ਐਸ ਟੂ ਮਾਈਨਸ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਦੋ ਘਟਾਓ ਦੇ ਚਾਰਜ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਇਹਨੂੰ ਸੁਪਰ ਸਕ੍ਰਿਪਟ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਇਹਦੇ ਸਿਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਲਿਖਣਾ ਬਰੀਕ ਜਿਹਾ। ਸੋ ਇਹ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਾਪੀ 'ਤੇ ਲਿਖਦੇ ਆ ਤਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਹੋਰ ਉੱਚਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਇੱਥੇ ਕੰਪਿਊਟਰ ਵਿੱਚ ਕਈ ਵਾਰੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਜਾਂਦੀ ਲਿਖਣ ਵਿੱਚ।
क्लोराइड जिहड़ा हैगा उहदे विच इक माइनस हुंदा। हुण इक लिखण दी लोड़ नहीं हुंदी क्योंकि इक जदों इक आपां उहदी कल्ला माइनस जिद्दां ब्रोमीन ते पाता इह अंडरस्टूड आ कि वी इह इको ही आ क्योंकि इहदे मूहरे कोई गिनती नहीं लिखी, पर माइनस हैगा इहदा मतलब इक हैगा ही हैगा। जिद्दां आपां कल्ला एक्स लिख दईए मैथ विच तां उहदा मतलब हुंदा इक एक्स। जिद्दां आपां कह दईए मेरे कोल पेंसिल आ, तो जो मेरे को पेंसिल आ तो फिर एको ही पेंसिल आ ना, फिर एक एक पेंसिल जो मैं नहीं भी कहता तो अंडरस्टूड है कि मेरे को एको ही पेंसिल आ। सो इस करके एक लिखन की इतने लोड़ नहीं होंगी। सो पहली बारी मैं लिखता उस तो अगे जो उत्थे एक उत्थे मैं नहीं लिखा। सो क्लोराइड एक माइनस आ सिर पर पाया आप, मतलब कि वो एक चार्ज जो रिन चार्ज है घटाओ का एक रिन एक चार्ज हैगा तो वो बलंसी एक आ, मतलब इन एक ही एच चाहिए हाइड्रोजन जमा वाला, तो एच सी एल बन जूगा दोनों का टोटल मिलकर जीरो हो जूगा। ब्रोमीन ब्रोमाइड बन गया अपने को बी आर, ये को भी माइनस एक आ। आयोडाइड आई माइनस माइनस एक आ। फ्लोराइड एफ माइनस माइनस एक आ। ऑक्साइड दो माइनस होंगे ऑक्सीजन के। नाइट्राइड नाइट्रोजन से तीन माइनस होंगे। कार्बाइड कार्बन से चार माइनस होंगे। फॉसफाइड फॉसफोरस से तीन माइनस होंगे। सो इन्हें असी उन्होंने चार्ज भी द्वारा सैपरेट लिखते हैं, बेशक सिर पर भी पाए हुए से चार्ज ही होंगे बेसिकली, तो उन्होंने अलग भी शो कर दिता है। तो इन्हों जिन्ने आह नंबर आ उही बलंसी होंगी आ। बलंसी तो भाव यह होंगे कि जे नैगेटिव वाला हैगा तो किन्ने जमा नाले जुड़ के अपने आप को खत्म करो। जिदा इनू फिर दो किनिया हाइड्रोजन चाहिए, इनू दो हाइड्रोजन चाहिए क्योंकि हाइड्रोजन जोड़ा एक प्लस होंगे वा, तो इस तरह यह फिर कि आप करा दो हाइड्रोजन एस के नाल जुड़ जाएगियाँ। क्लोरीन के नाल एक ही हाइड्रोजन जुड़ू, ब्रोमीन नाल भी एक जुड़ू, आयोडीन भी एक हाइड्रोजन हाइड्रोजन जुड़ू, क्लोरीन नाल भी एक हाइड्रोजन। हम ऑक्सीजन दो हाइड्रोजन चाहिए, ऑक्सीजन दो हाइड्रोजन जुड़ के बन जाता पानी एच टू ओ। इदा ही इतने इनू तीन हाइड्रोजन चाहिए, अमोनिया बन जूगा। कार्बन नाल चार हाइड्रोजन जुड़ के मिथेन बन जूगा। सो इदा ही फॉसफोरस नाल भी तीन हाइड्रोजन जुड़न। सो बलंसी तो भाव यह होंगे कि किनिया हाइड्रोजन इन्होंने नाल रिन वाले है तो किनिया हाइड्रोजन ये जुड़नगिया। जे वह धन वाले होन तो फिर असी देख लें कि एच माइनस हाइड्राइड वह जो बनाना हो, ऑक्सीजन दे फिर करना हो तो ऑक्सीजन जीडिया वा वह दो ऑक्सीजन कला जाना दो बराबर होंगे वा क्योंकि ये दो रिन चार्ज आना सीधे ही दो जे जमा के चार्ज है कला जाना ही दो जमा के चार्ज खत्म कर दिता। हाइड्रोजन जोड़ा वो एक चार्ज हों इस करके एक ही खत्म करता। सो इतों माड़ी मोटा आइडिया थोड़ा कुछ मिल रहा होना है कि भी ये किस तरह यह चलता है। सो बेसिकली इतने मेन मकसद यह कि तुम इन चीज़ों याद रखो, सल्फाइड क्लोराइड ब्रोमाइड आयोडाइड फ्लोराइड ऑक्साइड नाइट्राइड कार्बाइड फोसफाइड, इन्होंने जोड़े मेन थोड़े काम के आम वरतों में आते जिन्हों के बारे तुम गलबात करते हैं वो सल्फाइड की क्लोराइड ब्रोमाइड आयोडाइड फ्लोराइड ऑक्साइड नाइट्राइड वगैरह की गल ज़्यादा करते हैं आप। कार्बाइड तो फोसफाइड की गलबात जी छोटिया क्लासों में ज़्यादा नहीं की जाती। सो इन्हों आप याद रखना है, इस तो बाद असी इन्हों के कंबीनेशन वाले जोड़े आ वो बारे गल करा। थैंक यू वेरी मच।